Assalamu alaikum dear student, welcome to my channel Maths with Sir Bisharat। ये एक्सरसाइज 2.1 के ही रिमेनिंग क्वेश्चंस हैं जिसमें हम वैल्यू ऑफ के जो है वो फाइंड करते हैं। वैल्यू ऑफ के यानी कि डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यूज यानी कि ए बी सी में से कुछ दिया होगा और उससे हम फर्दर के की वैल्यू फाइंड करेंगे। ठीक है, जैसे देखिए क्वेश्चन करते हैं फिर आपको समझ आएगी। फॉर व्हाट वैल्यू ऑफ के द एक्सप्रेशन के स्क्वायर एक्स स्क्वायर प्लस 2 इंटू के प्लस 1 एक्स प्लस 4 इज अ परफेक्ट स्क्वायर। कहते हैं कि के की ये जो इस एक्सप्रेशन के अंदर के दिया हुआ है इसकी क्या वैल्यू हो कि ये एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाए, ये एक परफेक्ट स्क्वायर फॉर्म हो जाए, इसकी क्या वैल्यू होनी चाहिए। तो वो हमें डिस्क्रिमिनेंट से हम इसको फाइंड कर लेते हैं जी। के स्क्वायर एक्स स्क्वायर प्लस 2 इंटू के प्लस 1 इंटू एक्स प्लस 1 इक्वल टू 0। तो यहाँ अगर आप देखें तो दिस इज अ स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, so you can compare it with a ax square plus bx plus c and find the value of a b c. So here a equal to k square, देखिए x square के साथ k square है, यहाँ x square के साथ a है, यहाँ x के साथ b है, यहाँ x के साथ 2 इंटू के प्लस 1 है। मतलब ये पूरी वैल्यू जो है वो एक b के लिए आएगी 2 इंटू के प्लस 1, ये b के इक्वल आएगी और c इक्वल टू 4। तो यह ये लिख दिया जी कि a इक्वल टू के स्क्वायर, b इक्वल टू 2 इंटू के प्लस 1 एंड c इक्वल टू 4। तो अब हम यहाँ से डिस्क्रिमिनेंट फाइंड करते हैं जी कि डिस्क्रिमिनेंट क्या है इसमें, b स्क्वायर माइनस 4ac, सो b रिप्लेस विद 2 इंटू के प्लस 1 माइनस 4a रिप्लेस विद के स्क्वायर एंड c रिप्लेस विद व्हाट 4, यानी कि आपको वैल्यू दी हुई है ना, b इज 2k प्लस 1 और a k स्क्वायर एंड c की वैल्यू दी हुई है 4। Here we replace 2 into k plus 1 whole square, so b की वैल्यू है ये माइनस 4, a की वैल्यू क्या है k स्क्वायर और c की वैल्यू क्या है 4। अब 2 और k प्लस 1 दोनों के ऊपर स्क्वायर है, जब दोनों के ऊपर स्क्वायर है तो फिर इन दोनों का स्क्वायर लिया जाएगा। तो 2 का स्क्वायर क्या हुआ 2 इंटू 2 मतलब 4 और k प्लस 1 का स्क्वायर क्या हुआ जी a प्लस बी होल स्क्वायर फार्मूला अप्लाई करेंगे, a प्लस बी होल स्क्वायर जो कि इक्वल टू है a स्क्वायर प्लस 2ab प्लस b स्क्वायर। ठीक है, ये इसका फार्मूला है। माइनस 4 इंटू 4 16 के स्क्वायर, तो 4 2 का स्क्वायर 4k प्लस 1 होल स्क्वायर माइनस 16 के स्क्वायर। नाउ वी ओपन द फार्मूला ऑफ k प्लस 1 होल स्क्वायर। देखिए जी इधर ही मैंने कर दिया 4 इंटू के स्क्वायर प्लस 2k प्लस 1 मतलब a स्क्वायर प्लस 2ab प्लस b स्क्वायर माइनस 16। अब 4 को अंदर मल्टीप्लाई करें तो 4 इंटू के स्क्वायर क्या हुआ 4k स्क्वायर, 4 2 से मल्टीप्लाई हुआ 4 2 ज़ा 8k, 4 1 ज़ा 4, तो लिख दिया जी 4k स्क्वायर प्लस 4 2 ज़ार 8k प्लस 4 1 ज़ार 4 माइनस 16k स्क्वायर। जी लाइक टर्म्स, एक जैसी टर्म्स, एक जैसी टर्म का मतलब यही है कि जिनके वेरिएबल एक जैसे, मतलब के स्क्वायर का लाइक टर्म है, के का लाइक टर्म है, कांस्टेंट के साथ लाइक टर्म है। तो 4k स्क्वायर माइनस 16k स्क्वायर, सो दीज आर टू लाइक टर्म्स। तो हम इन दोनों को कंबाइन करते हैं जी 4k स्क्वायर माइनस 16k स्क्वायर, सो 4 माइनस 16, सो दिस इक्वल टू माइनस 12k स्क्वायर प्लस 8k प्लस 4 इक्वल टू 0। सो हम डिस्क्रिमिनेंट को इक्वल टू 0 करेंगे यहाँ ताकि हम k की वैल्यू फाइंड कर सकें। As the discriminant of given expression is a perfect square, so therefore the roots are rational and equal। अगर ये b इसमें डिस्क्रिमिनेंट को हम 0 ले लेंगे तो इस सूरत में रूट्स जो है वो इक्वल होते हैं, रूट्स क्या होते हैं इक्वल होते हैं। तो यहाँ से हम इसकी वैल्यू निकालते हैं जी के स्क्वायर की, so minus 12k square plus 8k plus 4 equal to 0, so take minus
कॉमन या माइनस को मल्टीप्लाई कर दिया तो ये 12k² माइनस 8k माइनस 4, ये मल्टीप्लीकेशन अगर किए तो ये दोनों साइड पे, एक साइड पे नहीं है, ठीक है, दोनों साइड पे मल्टीप्लीकेशन। 12k² माइनस 8k माइनस 4। अब चाहे तो यहाँ से डायरेक्ट फैक्टराइजेशन करें या आप इससे 4 को कॉमन ले लें, कुछ भी करें, कर सकते हैं। अब 12 और 4 को जो है वो हमने फैक्टराइज किया। फैक्टराइजेशन के लिए हम पहले क्या करते हैं कि 12 और 4 आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, तो 12 4s आर माइनस 48, 12 4s आर 48। अब 48 के फैक्टर हम इस तरह बनाएंगे, 48 के फैक्टर कि हम उनको ऐड या सब्ट्रैक्ट करें तो -8 आ जाए। सर ये माइनस प्रोडक्ट -8 है, जिसमें से एक फैक्टर जो है वो नेगेटिव होगा और दूसरा पॉजिटिव होगा। एक फैक्टर नेगेटिव और दूसरा पॉजिटिव। देखिए 12 4s आर 48 होते हैं, हमें पता है 12 4s आर 48। अब -8 है चाहिए ना हमें, तो -12 प्लस 4, -12 प्लस 4 क्या आ गया जी, -8, मतलब ये b की वैल्यू है। तो -12 प्लस 4 -8 और मल्टीप्लाई किया तो -48। तो इसके मतलब हम इसकी फैक्टराइजेशन यहाँ लिख सकते हैं 12k²। सो वी रिप्लेस दिस 8k, इस -8k की जगह क्या लिख दिया, -12 और 4k, -12 और 4k, चूंकि ये -12k प्लस 4k जो कि -8k के इक्वल होता है, -4। अब हम इनके पेयर बना के 2 2 के पेयर बना के इनसे कॉमन निकालते हैं जी, ठीक है। 2 2 के पेयर बना के देखिए, ये फर्स्ट ये एक पेयर है और ये सेकंड पेयर है। अब 12k² माइनस 12k क्या कॉमन हुआ, मतलब एक तो आप देखें ये 12 है, ये भी 12 है, इसमें मतलब 12 कॉमन हो गया। यहाँ k² है और ये k, स्मॉलेस्ट अमाउंट कॉमन होती है, कौन सी, स्मॉलेस्ट, तो k स्मॉलेस्ट, k² इज ग्रेटर, तो 12k इज कॉमन। यहाँ 4 और 4 कॉमन है, k कॉमन नहीं है, ठीक है, 4 कॉमन है, तो 4 कॉमन, यहाँ से 12k कॉमन, तो यहाँ जब कॉमन लिया तो ये हो गई 12k इंटू k माइनस 1 प्लस 4 इंटू k माइनस 1 इक्वल टू 0। तो अब चूंकि हमारे फैक्टर्स हमने बड़ी सोच समझ के बनाए हुए हैं, तो ठीक है, तो k माइनस 1 देखें इनसाइड द ब्रैकेट जो कुछ आ गया वो एक जैसा है, इसका मतलब हमारे फैक्टर बिल्कुल ठीक है। So k minus 1 and 12k plus 4. We can write this as, so either 12k plus 4 equal to 0 or k minus 1 equal to 0. 12k plus 4 equal to 0 or k minus 1 equal to 0. 4 को इधर शिफ्ट कर दिया, इस तरह 1 को भी इधर शिफ्ट कर दिया, तो ये साइन बदल जाएंगे, -1 इधर आके +1, +4 इधर आके -4, ये +4 इधर आ गए, -4 हो गया, 0 -4 ही रहेगा, इसलिए इसमें कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। k इक्वल टू 1, यहाँ से तो k की वैल्यू हमें मिल गई है, यहाँ से हम k की वैल्यू निकालते हैं। अब 12 चूंकि k के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, इसलिए दूसरी तरफ जाके डिवाइड होगा, तो इसको डिवाइड करें जी, तो k इक्वल टू -4/12। अब 4 और 12 दोनों एक ही टेबल में आते हैं, 4 के टेबल में है, 4 1s are 4, 4 1s are 12, 4 3s are 12, 3s are 12, ठीक है। तो k इक्वल टू -1/3, k इक्वल टू 1। तो ये हमें उसने कहा था जी कि फाइंड द वैल्यू ऑफ k, तो जिसके लिए ये परफेक्ट स्क्वायर हो जाएगा। तो अगर k को आप 1 और k -1/3 से रिप्लेस करें तो ये एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाता है क्वेश्चन, ठीक है। इसी तरह हम और क्वेश्चन है जो कि इसी पैटर्न के हैं, उनको भी हम इस तरह सॉल्व कर सकते हैं। फाइंड द वैल्यू ऑफ k इफ द रूट्स ऑफ द फॉलोइंग इक्वेशन आर इक्वल। सो वंस अगेन रूट्स आर इक्वल, यानी कि रूट्स जब इक्वल हैं तो वैल्यू ऑफ डिस्क्रिमिनेंट क्या है जी, क्या है, नहीं पता, मल्ले वाला से पूछ लो, उनको तो पता होगा। इक्वल, सो रूट्स जब इक्वल हैं तो फिर डिस्क्रिमिनेंट इक्वल टू 0, ठीक है।
तो अब इक्वेशन तो लिखें पहले 2k - 1 x² + 3k × x + 3 compare it with ax² + bx + c = 0. So here a equal to what? a की वैल्यू क्या है जो x² के साथ है, x² के साथ क्या है 2k - 1, ये a की वैल्यू है, और x के साथ जो कुछ है दैट इज द b = 3k and c = 3. क्योंकि तरतीब में लिखे हुए ना x² x और कांस्टेंट, तो फिर आप a को 2k - 1, b को 3 और c को 3 लिख सकते हैं. a = 2k - 1, b = 3k, c = 3. Discriminant. As the roots are equal, so value of discriminant is 0. हमने शुरू में पढ़ा है कि वैल्यू ऑफ डिस्क्रिमिनेंट 0 होती है जब रूट्स इक्वल हों. ठीक है, रूट्स इक्वल हों तो वैल्यू ऑफ डिस्क्रिमिनेंट 0 होती है. और डिस्क्रिमिनेंट क्या है? b² - 4ac, b² - 4ac = 0. तो ये डिस्क्रिमिनेंट है b². अब इसके अंदर हम वैल्यू पुट करेंगे किसकी? b की जो कि 3k है, a की 2k - 1 और c की वैल्यू जो कि 3 है, c की वैल्यू जो कि 3 है. तो ये वैल्यू हम यहाँ प्लेस करेंगे जी. देखिए ये कर दिया. 3k² - 4 × a को रिप्लेस कर दिया 2k - 1 के साथ, और c जो है वो 3 के साथ रिप्लेस हो गया जी. तो 3² क्या हुआ? 3² सो दोनों का स्क्वायर होगा, किसी एक का. ये नहीं है कि आप 3 का स्क्वायर ले लें और k को छोड़ दें, या k का ले लें और 3 को छोड़ दें. नहीं, ब्रैकेट के अंदर दो नंबर हैं, दोनों का स्क्वायर लेना है. तो 3² हो गया 9 और k का स्क्वायर k². -4 अंदर मल्टीप्लाई होगा, और ये भी मल्टीप्लाई दोनों के साथ होगा, 2k के साथ भी और 1 के साथ भी. तो -4 2 से मल्टीप्लाई हुआ तो 4 2 = 8k, माइनस इंटू माइनस प्लस 4 1 = 4, और फिर 3 भी है, 3 से भी मल्टीप्लाई करेंगे इसको. तो ये लिख दिया, जो पहले हमने यहाँ 4 और 3 को मल्टीप्लाई कर दिया जो कि 12 हो गया, और ये 3k² 9k². Here we go, multiply 12 with 2k - 1. तो मल्टीप्लाई करेंगे 12 2 = 24, -24, क्योंकि बाहर माइनस है. माइनस जब बाहर होती है अंदर साइन चेंज करती है, ये माइनस को आपको प्लस कर देगी. तो 9k² - 24k + 12 = 0. Once again, this is a quadratic equations. Quadratic equation है. तो 9k² - 24k + 12 चाहिए तो इसके अंदर से 3 कॉमन निकाल लें, या डायरेक्ट इसको सॉल्व करें. डायरेक्ट सॉल्व करने के लिए आपके पास 3 मेथड भी हैं: completing square method, factorizations, and using quadratic formula. So here I take 3 common. 3 कॉमन लेने के बाद इसकी ये शेप होगी, ये 3k² - 8k + 4 = 0. अब अगर मैं इसके फैक्टर बनाऊं तो 4 और 3 को मल्टीप्लाई करूंगा. क्या करूंगा? 4 और 3 को मल्टीप्लाई करूंगा, जो कि है 12, और हमें चाहिए -8. तो हम इसके क्या फैक्टर बना सकते हैं जी, ताकि -8 आ जाए. ठीक है, क्या फैक्टर बना सकते हैं? 6 2 = 12 होते हैं, 6 2 = 12. लेकिन ये तो -8 चाहिए हमें, तो -6 - 2 - 8, -6 - 2 - 8, और मल्टीप्लाई करें तो +12, क्योंकि माइनस माइनस जब मल्टीप्लाई होते हैं तो प्लस में चेंज हो जाते हैं. तो हमने फैक्टर बना लिए इसके. ठीक है, इसके फैक्टर बना लिए. -8 चेंज हो गया -6k - 2k के साथ. ठीक है, -6 - 2 -8 के इक्वल होता है. अब आपके पास 2 2 के पेयर बना के इनसे कॉमन निकालें जी. यहां से भी कॉमन, यहां से भी कॉमन जी. तो बताएं यहाँ क्या कॉमन है? 3k² - 6k जी. 3k² - 6k में से कॉमन निकालें जी. जरा सोचें क्या कॉमन हो सकता है. तो 3 और 6 में क्या कॉमन है?
3, क्योंकि 6 भी 3 के टेबल में आता है। और इस तरह इधर k स्क्वायर है और यहाँ k है, क्या कॉमन है? k, तो 3k इज कॉमन, -2k + 4 = 0। नाउ टेक 3k कॉमन, तो k -2, तो आगे हमने कॉमन लिया जी -2, जैसे मैंने कहा है कि माइनस जब कॉमन लेंगे तो ये साइन भी बदल जाएंगी, ये प्लस बदल गया -2 के साथ, तो k -2, k -2, 3k -2, k -2, so we can write either 3k -2 = 0 or k -2 = 0। ठीक है, दोनों में से कोई भी 0 हो सकता है। यहाँ से k की वैल्यू क्या आएगी, अब तो आप फाइंड कर सकते हैं, 2 को इधर शिफ्ट करेंगे, ये +2 हो जाएगा, फिर 3 से डिवाइड करेंगे, सो दिस बिकम्स 2/3, और यहाँ से k की वैल्यू क्या आएगी, -2 उधर शिफ्ट हुआ तो 0 + 2 होगा, 0 मल्टीप्लाई बाय 2 नहीं कर देना, 0 + 2, जो कि k की वैल्यू 2 हो जाएगी। तो ये k की दो वैल्यू आएगी हमारे पास, k = 2/3 और k = 2। क्लियर? ओके, नंबर 3, 3k + 2 होल स्क्वायर -5 × k + 1x + 2k + 3 = 0। तो देखें ये भी एक सिंपल क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, मतलब x² x और विदाउट x, मतलब कांस्टेंट। तो यहाँ भी हम कंपेयर करेंगे, 3k + 2 -5 × k + 1 और ABC। अब आप जरा अपने आप से पूछ लीजिए कि a क्या है, a क्या है, x² के साथ जो कुछ भी है वो क्या है, a है। जैसे यहाँ देखिए कि 3k + 2 is a coefficient of x², मतलब a = 3k + 2, माइनस, ये माइनस को भी ध्यान में रखना, माइनस को इधर ही नहीं छोड़ देना, -5 × k + 1, ये किसकी वैल्यू है, b की वैल्यू, और लास्ट पे कांस्टेंट लिखा हुआ जी 2k + 3, दिस इज द वैल्यू ऑफ c। तो a = 3k + 2, b = -5 × k + 1 एंड c = 2k + 3। तो ये हमारे पास आ गई जी a b c की वैल्यू। अब हम एज द रूट्स आर इक्वल, हमें क्वेश्चन के शुरू में दिया हुआ है कि रूट्स इक्वल हैं, और रूट्स इक्वल है तो फिर क्या है, डिस्क्रिमिनेंट, सोचा, यस, सो डिस्क्रिमिनेंट = 0, और डिस्क्रिमिनेंट हम किसको कहते हैं, b² - 4ac, b² - 4ac को डिस्क्रिमिनेंट कहते हैं, शाबाश है। तो अब इसकी वैल्यू को रिपोर्ट करें जी, b को किसके साथ, -5 × k + 1, b replaced with -5 × k + 1, a replaced with 3k + 2, c replaced with 2k + 3। तो यहाँ रिप्लेस किया, b को रिप्लेस कर दिया -5 × k + 1 होल स्क्वायर -4 × 3k + 2 एंड 2k + 3 = 0। तो -5² कितना हुआ, 25, दोनों का स्क्वायर लिया जाएगा, k + 1 का भी और -5 का भी, और यहाँ 4 और ये भी आपस में मल्टीप्लाई होंगे, 3k 2k के साथ मल्टीप्लाई हुआ, क्या हुआ, 3 2s are 6, k से मल्टीप्लाई हुआ तो k², ठीक है, तो आपस में मल्टीप्लाई होंगे। तो देखें ये इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई हुआ, 3k × 2k 6k² प्लस ये 6k² लिख दिया, फिर 3k 3 से मल्टीप्लाई हुआ, क्या हो गया, 9k, मैं एक मिनट इधर लिखता हूँ इसको, 9k। अब 2 से मल्टीप्लाई करें इन दोनों को, 2 से मल्टीप्लाई किया तो 2 से मल्टीप्लाई, 2 2s are 4k, ये 4k लिख दिया, प्लस 2 × 3 6, ये इधर 6 लिखा गया। अब देखिए ये 9 + 4 कितने हो गए, 13k, इसलिए वहां दरमियान में इन दोनों को ऐड करके दिया हुआ है 13k, ठीक है, ये 13k इसमें ऐड करके दिया हुआ है। तो अब 4 से इसको 25 अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ 4 मल्टीप्लाई करेंगे, 25k², 25 2s are what, 50,
50 डबल 25 1 से मल्टीप्लाई हुआ तो 25। अब -4 मल्टीप्लाई हो रहे हैं अंदर 6 के साथ, सो 4 6 आर 24, ठीक है। तो 4 6 आर 24 एंड 13 4 आर 52 एंड 6 4 आर 24। तो ये सारे हो गए जी प्रोडक्ट 25k स्क्वायर प्लस 20k प्लस 25 माइनस 24k स्क्वायर माइनस 52k माइनस 6। अब देखिए सारी साइन बदल गई, क्यों बदल गई जी? बार माइनस है, नेगेटिव है ना, नेगेटिव तो फिर अपना रोल नेगेटिव प्ले करता है, ठीक है। नेगेटिव अपना रोल प्ले करता है, वो सबको कोशिश करता है कि उनको बदल दे, ठीक है। तो -24k स्क्वायर माइनस 52k माइनस 624। नाउ वी एड द लाइक टर्म्स, तो यहाँ लाइक टर्म मौजूद है जी, हर एक की लाइक टर्म मौजूद है। देखिए 25k स्क्वायर माइनस 24k स्क्वायर कितना हुआ? 25 माइनस 24 1। अब ये 50k और माइनस 52k, 50 माइनस 52 कितने हो गए? -2। और अगर आप वैसे ज़बानी कैलकुलेशन नहीं कर सकते तो पेपर के अंदर कैलकुलेटर का इस्तेमाल कर ले, जो कि गलती नहीं होनी चाहिए पेपर के अंदर। अगर आपने गलती कर ली तो फिर तो चाहे जैसे भी किया गलत हो गया काम। सो 25 माइनस 24 1, वेरी सिंपल इक्वेशन, k स्क्वायर माइनस 2k प्लस 1 इक्वल टू 0, k स्क्वायर माइनस 2k प्लस 1 इक्वल टू 0। तो ये तो एक फार्मूला है k माइनस 1 होल स्क्वायर, मतलब a स्क्वायर माइनस 2ab प्लस b स्क्वायर, ये एक फार्मूला बन रहा है जो कि k माइनस 1 होल स्क्वायर हो गया। तो टेकिंग स्क्वायर रूट ऑन बोथ साइड्स k माइनस 1 इक्वल टू 0, यहाँ से k की वैल्यू आ गई जी 1। तो हमें यहाँ k फाइंड करने तक कि k की क्या वैल्यू हो कि ये जो एक्सप्रेशन लिखी हुई है दिस बिकम्स अ परफेक्ट स्क्वायर। तो k की वैल्यू अगर 1 हो तो ये एक्सप्रेशन जो है वो परफेक्ट स्क्वायर बन जाती है, मतलब इसके डिस्क्रिमिनेंट का आंसर जो है वो परफेक्ट स्क्वायर आ सकता है। Here is question number 5. Show that the equation x square plus mx plus c whole square equal to a square has equal roots if c square is equal to a square into 1 plus m square. बड़ा important question है examination point of view से, कई दफा बोर्ड के पेपर में आ चुका है। एक्स स्क्वायर प्लस एम एक्स प्लस सी होल स्क्वायर इक्वल टू ए स्क्वायर। तो पहले तो इसको हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कन्वर्ट करेंगे, क्योंकि ये क्वाड्रेटिक नहीं है। देखिए एक्स स्क्वायर प्लस एम एक्स प्लस सी होल स्क्वायर इक्वल टू ए स्क्वायर, दिस इज नॉट इन स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो पहले आप इसको ओपन करेंगे, एम एक्स प्लस सी पे ए प्लस बी होल स्क्वायर का फार्मूला अप्लाई करते हुए, a प्लस बी होल स्क्वायर का फॉर्म, तो एम एक्स ए स्क्वायर मतलब एम स्क्वायर एक्स स्क्वायर प्लस 2 इंटू एम एक्स एंड सी, इन दोनों का प्रोडक्ट 2 इंटू एम सी एक्स और सी स्क्वायर लास्ट वाले का, और ए स्क्वायर। अब ए स्क्वायर को भी इधर शिफ्ट करें तो एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर इन दोनों लाइक टर्म्स मौजूद हैं, इन दोनों लाइक टर्म्स से हमने एक्स स्क्वायर कॉमन निकाल लिया, 2mcx प्लस सी स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर, ये माइनस ए स्क्वायर हो गया। अब ये एक स्टैंडर्ड फॉर्म है, कौन सी स्टैंडर्ड फॉर्म? ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल टू 0, वो जो स्टैंडर्ड फॉर्म है उसमें हो गया। अब यहाँ आप कंपेयर कर सकते हैं इस इक्वेशन के साथ, ए एक्स स्क्वायर का यहाँ एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट ए और यहाँ पर ए जो है वो 1 प्लस एम स्क्वायर है, यहाँ x की वैल्यू b है, यहाँ x के साथ क्या है 2mc, यानी कि सिर्फ x को छोड़ना बाकी जो कुछ है वो लिख लेना है c के इक्वल, c इक्वल टू सी स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर, सी स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर। तो ये a b c की वैल्यू होगी, a हो गया 1 प्लस एम स्क्वायर, b हो गया 2mc, c की वैल्यू आ गई सी स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर। As the roots are equal, जब roots equal है तो discriminant क्या हुआ? Discriminant equal to 0। हाँ जी,
और डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू क्या होती है, बी स्क्वायर फार्मूला, यानी कि बी स्क्वायर माइनस 4ac। अब इसके अंदर जाके हम ए बी सी की वैल्यू प्लेस करेंगे जो कि हमने पिछली स्लाइड पे लिखी हुई है, जो कि 2mc, b की वैल्यू है 2mc होल स्क्वायर माइनस 4, a की वैल्यू 1 प्लस m स्क्वायर और c की वैल्यू c स्क्वायर माइनस a स्क्वायर। अब इस ब्रैकेट के अंदर तीन नंबर है 2m और c, तीनों का स्क्वायर होगा। ये ना हो कि आप पहले का स्क्वायर करें और थक जाए, बादाम खाया करें फिर नहीं थकेंगे। सो 2 स्क्वायर हो गया 4m स्क्वायर c स्क्वायर माइनस 4, अब ये अंदर आके मल्टीप्लाई होंगे, ठीक है, 4m स्क्वायर c स्क्वायर। अब देखिए जी 1 मल्टीप्लाई हो रहा है इनके साथ, राइट, c स्क्वायर माइनस a स्क्वायर, 1 मल्टीप्लाई हुआ तो क्या हो गया c स्क्वायर माइनस a स्क्वायर। नाउ m स्क्वायर मल्टीप्लाई विद दीज टू, जब m इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई होगा तो m स्क्वायर c स्क्वायर ये आ गया माइनस a स्क्वायर m स्क्वायर माइनस a स्क्वायर m स्क्वायर। आप चाहें तो 4 कॉमन ले लें या 4 अंदर मल्टीप्लाई कर लें, लेकिन याद रखें अगर आप 4 को अंदर मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो 4 हैज अ नेगेटिव साइन विद इट। तो जब नेगेटिव साइन है तो ये नेगेटिव रोल प्ले करेगी, मतलब इनका साइन बदलेगी, इन सारे की साइन बदल देगी। minus 4c square minus change into plus, this plus change into minus, minus change into plus, देखें ये प्लस था माइनस, this minus change into plus 4a square plus change into minus 4m square c square, फिर minus change into plus 4 अंदर आया multiply भी हुआ a square m square। तो अगेन वी कंबाइन द लाइक टर्म्स, तो लाइक टर्म्स से पहले देखें कि 4m स्क्वायर c स्क्वायर माइनस 4m स्क्वायर c स्क्वायर कॉमन, मतलब एक जैसे कैसे हो गए। अब जो कुछ रह गया जी लिखें माइनस 4c स्क्वायर प्लस 4a स्क्वायर प्लस 4a स्क्वायर m स्क्वायर, टेकिंग 4 कॉमन, ठीक है, माइनस 4 कॉमन ले लिया। अब माइनस से मल्टीप्लाई करें या माइनस कॉमन लें, साइन बदलेंगी, ठीक है, साइन इसकी चेंज होंगी। अब अगर यहाँ हमने साइन बदल दी, माइनस सी स्क्वायर इज इक्वल टू माइनस ए स्क्वायर एम स्क्वायर, इन दोनों को उधर शिफ्ट कर दिया तो सी स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर इक्वल टू 1 प्लस एम स्क्वायर। ये वही रिजल्ट है जो क्वेश्चन के अंदर दिया हुआ है, जो कि ये प्रूव करें, ये प्रूव करें कि सी स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर प्लस इंटू 1 प्लस एम स्क्वायर, 1 प्लस एम स्क्वायर। Clear? Hence proved. Now question number 6, find the condition that the roots of the equations are equal. So once again, roots are equal. Roots are equal mean value of discriminant is 0. Value of discriminant is 0 because roots are equal. So first of all, we convert this into standard form of quadratic equations. For that, we open this mx plus c by applying formula a plus b whole square, a plus b whole square, so mx square plus 2mcx plus c square। तो फॉर्मूला ओपन किया जी, m स्क्वायर x स्क्वायर प्लस 2mcx प्लस c स्क्वायर। याद रखेंगे दो वैल्यू के ऊपर जब स्क्वायर होगा ना तो फॉर्मूले से ही ओपन करेंगे, फार्मूले के अलावा किसी और वैल्यू से ओपन नहीं करें। मतलब बास बच्चे होते हैं ना, वो सिर्फ एम स्क्वायर एक्स स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर जल्दी से कर दिया खलास, तो नंबर भी नहीं मिलते, फिर नंबरों की भी खलासी हो जाती है, ठीक। सो एम स्क्वायर एक्स स्क्वायर प्लस 2mc(x) और 4a(x), ये दोनों x वाली टर्म्स हैं, इनको कंबाइन करेंगे 2mcx माइनस 4ac(x). तो अब मजीद इनको कंबाइन करते हैं जी, इससे 2 कॉमन mc माइनस 2a इंटू एक्स प्लस सी स्क्वायर। नाउ दिस इज अ स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, जिसको हम कंपेयर करके उसके साथ a इक्वल टू एम स्क्वायर, b इक्वल टू 2 इंटू एम सी माइनस 2a और c इक्वल टू सी स्क्वायर। तो अब इनकी वैल्यू लिखते हैं जी, a इक्वल टू, मतलब a जो है वो किसके इक्वल है, यहाँ m स्क्वायर के।
और x के साथ जो कुछ लिखा हुआ वो क्या है, 2 इंटू एम सी माइनस 2a, x के साथ है तो इक्वल टू b, सो b इक्वल टू 2 एम सी माइनस 2a, और c जो है वो c स्क्वायर के इक्वल है, क्योंकि यहाँ c स्क्वायर है, तो इनके साथ कंपेयर करके हमने लिख लिया। अब चूंकि इक्वल है तो ये हमने लिखा हुआ है जी इक्वल, ठीक है, दिस इज इक्वल, डिस्क्रिमिनेंट इज 0, उसमें वैल्यू जाके प्लेस करते हैं जी, डिस्क्रिमिनेंट इक्वल टू 0, सो डिस्क्रिमिनेंट इज b स्क्वायर माइनस 4ac, so b and ac replaced with their values, so b replaced with 2 into mc minus 2a whole square minus 4a को हमने m square से, c को c square से चेंज कर दिया। अब खुश चलिए, अब 2 और mc माइनस 2a होल स्क्वायर है तो इनका स्क्वायर करेंगे, 2 का स्क्वायर क्या हुआ जी 4, mc माइनस 2a इनका भी स्क्वायर करेंगे, a माइनस b होल स्क्वायर फार्मूला यूज करते हुए, कौन सा, a माइनस b होल स्क्वायर फार्मूला यूज करेंगे, आता है ना, a माइनस b होल स्क्वायर a स्क्वायर माइनस 2ab प्लस b स्क्वायर, यस we use that. So 4 into m square c square minus 4 mc और a, तो इसको आप a mc लिख सकते हैं तरतीब में, a mc minus 4 m square c square, फॉर्मूला ओपन किया हुआ हमने, a square minus 2ab plus b square, और ये now 4 multiply 4 m square c square minus 4 4s are 16 a mc plus 4 4s are 16 a square, चाहे तो 4 कॉमन भी ले लें या 4 मल्टीप्लाई कर लें, एक ही बात है। तो यहाँ हमने 4 को कॉमन ले लिया, कॉमन ले लिया जी, यहाँ से भी 4 निकाल दिया बाहर और यहाँ से भी 4 को इस खेल से बाहर कर दिया, m स्क्वायर c स्क्वायर माइनस 4a c प्लस 4a स्क्वायर माइनस ये 4 भी बाहर चला गया तो ये हो गया माइनस m स्क्वायर c स्क्वायर। नाउ ये दोनों जी कट गए, बड़ी खुशी हुई है कि ये दोनों कैंसिल हो गए, m स्क्वायर c स्क्वायर माइनस m स्क्वायर c स्क्वायर कैंसिल, 4 को भी यहाँ से खत्म कर दीजिए, 4 को दोनों तरफ डिवाइड करें तो ये यहाँ आके 0/4 0 हो जाता है, तो आपके पास अभी जो कुछ रह गया, क्या रह गया, माइनस 4amc प्लस 4a स्क्वायर, ये रह गया जी आपके पास 4a स्क्वायर माइनस 4amc, तो 4a टेक कॉमन a माइनस mc, तो दोनों इक्वल टू 0 ले सकते हैं, a इक्वल टू mc और a इक्वल टू 0, a इक्वल टू 0, लेकिन हमें ये कंडीशन प्रूव करनी है वहां क्वेश्चन के अंदर कि a इक्वल टू mc होना चाहिए, तो ये a इक्वल टू mc आ गया, ठीक है जी। मतलब ये अभी तक उसी सीरीज के क्वेश्चन चल रहे हैं कि जिसमें हम a की वैल्यू फाइंड करते हैं या m की वैल्यू फाइंड करते हैं या कंडीशंस फाइंड करते हैं। इसमें the question, if the roots of the equation c square minus a bx square minus 2 into a square minus b c x plus b square minus a square equal to 0 are equal, then a equal to 0 or a cube plus b cube plus c cube equal to 3abc। तो अब हमें ये प्रूव करना है जी, ये दोनों रिजल्ट प्रूव करने हैं, गिवन इक्वेशन ऑलरेडी इन अ स्टैंडर्ड फॉर्म, ठीक है, ये स्टैंडर्ड फॉर्म में दी हुई है x स्क्वायर x और c, इसलिए हमें मजीद इसके ऊपर कोई और काम करने की जरूरत नहीं है, ये ऑलरेडी इन स्टैंडर्ड फॉर्म है। तो अब हम सिर्फ इसको जाके कंपेयर करेंगे, a की वैल्यू क्या है जी, a की वैल्यू जो x स्क्वायर के साथ लिखी हुई है ये a की वैल्यू, b की वैल्यू क्या है, -2 इंटू ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, बाद लोग माइनस को छोड़ देते हैं तरी, क्योंकि माइनस ज्यादा उनको तकलीफ देती है ना, तो b छोड़ना, ये माइनस छोड़ना नहीं है, तो b की वैल्यू -2 इंटू ए स्क्वायर माइनस बी सी, एंड c इज व्हाट, b स्क्वायर माइनस ए सी। तो यहाँ हमने इनको a की वैल्यू, b की वैल्यू, c की वैल्यू लिख दी, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया है कि a is a coefficient of x square, b is a coefficient of x and c is a constant terms, as the roots are what, equal। देखिए roots are equal, क्वेश्चन के अंदर दिए हुआ है, जब roots equal हैं तो डिस्क्रिमिनेंट क्या हुआ, yes what, 0, discriminant is 0,
और डिस्क्रिमिनेंट किसको कहते हैं जी? बी स्क्वायर माइनस 4ac को, इसको कहते हैं बी स्क्वायर माइनस 4ac। तो वो हमने b को वैल्यू उसकी लिखनी -2 इंटू ए स्क्वायर माइनस बी सी होल स्क्वायर -4a की वैल्यू और c की वैल्यू। अब इनको मल्टीप्लाई, -2 स्क्वायर तो हो गया 4, a स्क्वायर प्लस a स्क्वायर होल स्क्वायर प्लस बी सी होल स्क्वायर -2a स्क्वायर बी सी, a माइनस बी होल स्क्वायर फार्मूला लगाते हुए, ठीक है। और इसी तरह इधर आगे मल्टीप्लाई करेंगे जी, इसको सी स्क्वायर इन दोनों के साथ ब्रैकेट के अंदर जो भी हैं इनके साथ मल्टीप्लाई हुआ, सी स्क्वायर मल्टीप्लाई हुआ बी स्क्वायर सी स्क्वायर माइनस ए सी क्यूब अब माइनस ए बी मल्टीप्लाई हुआ बी स्क्वायर माइनस ए इंटू बी क्यूब माइनस माइनस प्लस ए स्क्वायर बी सी। तो ये आ गई ये मल्टीप्लिकेशन, और यहाँ हमने फार्मूला ओपन किया a माइनस बी होल स्क्वायर, तो ए स्क्वायर का स्क्वायर है 4 माइनस 2a, इन दोनों का प्रोडक्ट 2a स्क्वायर इंटू बी सी प्लस बी स्क्वायर सी स्क्वायर आखिरी स्क्वायर, और ये इधर से इनको अंदर मल्टीप्लाई कर दिया और 4 इन सब से कॉमन निकाल के इस मैदान से बाहर येलो कार्ड इसको दिखा देंगे। तो ये यहाँ से हमने इसको येलो के बजाय रेड कार्ड दिखा दिया, और रेड कार्ड दिखाने का मतलब यही है कि ये इस मैदान से बाहर हो गया। अब हम इसके बगैर काम करेंगे जी, यहाँ ब्रैकेट ओपन करें तो ये यही रहेगा, ये माइनस अपना खेल दिखाएगी, क्या ये साइन बदलेगी। ब्रैकेट के बाद जब भी माइनस साइन हो ना, तो आपके दिमाग की घंटियां बजनी चाहिए, वरना मिस्टेक होगी। तो माइनस का मतलब कि ये साइन चेंज करेगी। तो a4 माइनस 2a स्क्वायर बी सी प्लस बी स्क्वायर सी स्क्वायर, अब देखें साइन बदल रही है, ये माइनस कर दिया इसको माइनस बी स्क्वायर सी स्क्वायर, इस माइनस को प्लस ए सी क्यूब, दिस माइनस चेंज इनटू प्लस ए बी क्यूब माइनस a square bc equal to 0। अब गौर से अगर देखें, गौर से नहीं देखना, तो इसमें कुछ वैल्यू कैंसिल भी हो रही हैं। साथ देखें कि ये बी स्क्वायर सी स्क्वायर यहाँ से कट भी रहा है, और बाकी क्या रह गया, a4 माइनस 2, अब कंबाइन लाइक टर्म्स को कंबाइन भी करना है, ये किसी और ने नहीं करना, हम नहीं करना है। ये -2a स्क्वायर बी सी और a स्क्वायर बी सी, ये भी माइनस है, ये भी माइनस है। आपको पता है माइनस माइनस कंबाइन होते हैं तो ऐड हो जाते हैं, तो -3 क्या हो गया, -3a स्क्वायर बी सी, और ये ए बी क्यूब और ये ए सी क्यूब यहाँ लिख दिया। अब जरा देखें ना जी, यहाँ a है, यहाँ भी a है, यहाँ भी a है, यहाँ भी a है, क्या करेंगे, कॉमन ले लें, और क्या करना है, क्योंकि a जब सब के अंदर मौजूद है तो टेक इट कॉमन, a क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस सी क्यूब माइनस 3abc। तो अब जो ब्रैकेट के अंदर टर्म मौजूद है उसमें कुछ भी कॉमन नहीं है, तो either a equal to 0 or a cube plus b cube plus c cube minus 3abc equal to 0। तो यहाँ से आप इसको साइड पे शिफ्ट कर सकते हैं। लेट मी तो एक मिनट जी, मैं जरा इसकी थोड़ी सी करेक्शन कर दूं कि ये इक्वल टू 0 होगा, और फिर इसको मैं मजीद लिखूंगा a क्यूब, क्योंकि क्वेश्चन में जो हमें दिया हुआ है वो इस पैटर्न कहते हैं, ये कंडीशन प्रूव करें, क्यूब, और ये हो गया c क्यूब इक्वल टू 3abc इक्वल टू 3abc, ये इसके इक्वल हो जाएगा, a क्यूब प्लस b क्यूब प्लस c क्यूब इक्वल टू 3abc, क्योंकि माइनस उधर क्या ना, ये माइनस जब बाउंड्री पार करेगा तो चेंज हो जाएगा, प्लस में चेंज होगा। तो वी हैव टू आंसर्स जो हमें क्वेश्चन के अंदर भी लिखे हुए हैं, जो हमें प्रूव करने हैं। Show that the roots of the following equation are rational।
यस, रैशनल रूट्स चाहिए जी। रैशनल रूट्स का मतलब क्या है कि डिस्क्रिमिनेंट जो परफेक्ट स्क्वायर होना चाहिए, पर इसका जो आंसर है वो परफेक्ट स्क्वायर होना चाहिए। a into b minus cx square plus b into c minus ax c into a minus b equal to 0। x स्क्वायर का कोएफिशिएंट ये है, x का कोएफिशिएंट ये है और c का कोएफिशिएंट ये है। हम इनको कंपेयर करते हुए a इक्वल टू, अब a की वैल्यू लिखेंगे जी क्या, a इंटू बी माइनस सी, क्योंकि ये भी x स्क्वायर का है, ये भी x स्क्वायर है। और इसी तरह x का जो कोएफिशिएंट है वो क्या है, b इंटू सी माइनस ए, ये यहां लिख देंगे। b की वैल्यू क्या है, b इंटू सी माइनस ए, और ये c की वैल्यू है a माइनस बी, a माइनस बी, c इंटू ए माइनस बी। तो इसको हम लिखते हुए जी देखें, ये लिख दिया a इंटू बी माइनस सी, b इक्वल टू b इंटू बी माइनस सी, c इक्वल टू c इंटू ए माइनस बी। तो यहां c भी है, मैं लिख देता हूं। So c equal to c into a minus b, b equal to b into c minus a equal to a into b minus c। ठीक है, अब हमें डिस्क्रिमिनेंट फाइंड करना है, और फिर डिस्क्रिमिनेंट को इस तरह फाइंड करना है कि जो आंसर हो वो स्क्वायर फॉर्म में लिखेंगे, तब हमें होगा कि ये रूट्स इसके रैशनल है। क्योंकि रूट्स रैशनल का मतलब यही है कि ये आंसर, हमारा जो डिस्क्रिमिनेंट का आंसर है वो क्या आ जाना चाहिए, स्क्वायर फॉर्म में आ जाना चाहिए। तो इसको हमारा टारगेट जो है वो स्क्वायर में कन्वर्ट करना है। अब देखिए बी स्क्वायर को रिप्लेस कर दिया बी इंटू सी माइनस ए को रिप्लेस कर दिया ए इंटू बी माइनस सी को रिप्लेस कर दिया सी इंटू ए माइनस बी। अब ये मल्टीप्लाई बी स्क्वायर सी माइनस ए होल स्क्वायर, फार्मूला लगाया सी स्क्वायर माइनस 2ac प्लस सी स्क्वायर, इनको अंदर मल्टीप्लाई कर दे तो ए बी माइनस ए सी, जहां मल्टीप्लाई कर दी ए सी माइनस बी सी। ठीक है, तो 4ac, अच्छा ac को आप बार भी ले सकते हैं, फिर आप इनको मल्टीप्लाई करें, कोई भी काम कर सकते हैं मैथ्स के रूल के मुताबिक। आप इसको अंदर मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, इसको भी, इसको, और a और c को 4 के साथ भी कंबाइन कर सकते हैं। अब 4b मल्टीप्लाई हुआ a माइनस b के साथ, b मल्टीप्लाई हुआ किसके साथ, a माइनस b के साथ, तो b इंटू ए बी ये लिख दिया, b माइनस बी स्क्वायर, अब माइनस सी प्लस सी मल्टीप्लाई हुआ तो सी स्क्वायर, सॉरी सी मल्टीप्लाई हुआ इनके साथ ए के साथ, तो सी इंटू ए सी, माइनस इंटू माइनस प्लस बी सी, ओके। तो सी माइनस ए का स्क्वायर भी हम इधर खोलते हैं जी, ये बी स्क्वायर, और यहाँ हमने सी माइनस ए होल स्क्वायर ओपन किया है। मैं इसको लिख देता हूँ ताकि आप लोगों को कोई परेशानी ना हो। तो हमारा काम भी है कि आपको परेशानी से बचाया जाए, ताकि आप एग्जामिनेशन हॉल के अंदर फ्लैट ना हो। फ्लैट भी होते हैं, मैं ऐसे नहीं कह रहा, बहुत सारे बच्चे हमने देखे हैं एग्जामिनेशन हॉल से सीधे हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं, इतनी टेंशन लेते हैं, वो खुदा के बंदे की टेंशन तो पहले लेते ना, अब एग्जामिनेशन हॉल के अंदर टेंशन लेने की क्या जरूरत है। देखिए बी स्क्वायर सी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर बी स्क्वायर माइनस 2 ए बी स्क्वायर सी, मतलब बी के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, और यहाँ 4ac इनसे मल्टीप्लाई हो रहा है, 4ac ए बी के साथ मल्टीप्लाई हुआ, क्या आ गया 4a स्क्वायर बी सी, माइनस के साथ 4a स्क्वायर बी सी। अब ये मल्टीप्लाई हुआ किसके साथ, माइनस बी स्क्वायर के साथ, तो 4a बी स्क्वायर सी, ये माइनस और माइनस मिलके प्लस हो गए। अब यहां से ये फिर इसके साथ भी मल्टीप्लाई हुआ ए सी के साथ, ए सी स्क्वायर सी स्क्वायर,
माइनस माइनस चेंज इनटू प्लस, सो दिस प्लस चेंज, अब ये इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा, ए सी मल्टीप्लाई हुआ बी सी के साथ, तो ए इंटू बी सी स्क्वायर ये हो गया। अब देखिए अगर कुछ लाइक टर्म्स हैं तो उनसे जान छुड़ा लें, उनसे जान छुड़ा लें जी। जैसे 2a² b², ये मैं इसको कलर चेंज करता हूँ ताकि आपको, ये लाइक टर्म्स की बात मैं कर रहा हूँ। देखिए ये लाइक टर्म है ये -2a² bc, और ये भी इसकी लाइक टर्म है 4ab² c, 4ab² c। तो ये कंबाइनिंग 4 - 2 2 हो गया, 4 - 2 2 हो गया। तो बाकियों को हम जरा तरतीब से लिख लेते हैं, यानी कि ये a² b² को लिख दिया, b² c² को लिख दिया, ये 4a² c² को लिख दिया, 2ab² c, यानी कि इन दोनों को कंबाइन कर दिया, इन दोनों को कंबाइन कर, 4 - 2 + 2a² ab² c माइनस 4a² bc माइनस 4ab² तो अब ये देखें कि फार्मूला बन रहा है जी, ए बी होल स्क्वायर, आप इसको स्क्वायर में लिख सकते हैं, बी सी को भी स्क्वायर में लिख सकते हैं, आप 4ac को आप 2ac, अब नेगेटिव क्यों लिया इसके साथ ये मैं अभी थोड़ी देर बाद बताता हूँ आप लोगों को, अभी नहीं बताता, ठीक है। तो यहाँ हम लिख सकते हैं 2ab इंटू बी सी प्लस 2 इंटू बी सी इंटू -2ac। अब देखिए ये कुछ टर्म्स हैं यहाँ नेगेटिव, तो जब नेगेटिव है तो इसका मतलब कोई एक टर्म इनमें नेगेटिव भी है, तो वो हमने 2ac को नेगेटिव कर दिया, क्योंकि जिनके अंदर 2ac मौजूद है ना वो नेगेटिव वाली है टर्म्स, तो वहां हमने इसको नेगेटिव लगा दिया, इसलिए ए बी और बी सी में देखें कोई भी नेगेटिव नहीं है, चूंकि इसकी जरूरत नहीं पड़ी है, क्योंकि यहाँ नेगेटिव है तो 2ac टर्म नेगेटिव, यहाँ भी 2ac टर्म को नेगेटिव कर दिया, तो a² + b² + c² + 2ab + 2bc + 2ca, तो ये फार्मूला बन गया अगर याद है तो, ठीक है, जिसको आप लिख सकते हैं ab + bc - 2ac होल स्क्वायर, -2ac होल स्क्वायर। अब देखिए ये परफेक्ट स्क्वायर आ गया ना, यानी एक स्क्वायर आ गया, फार्मूला बना दिया आपने, तो हेंस द रूट्स आर रैशनल, रूट्स क्या है जी, रैशनल रूट्स हो गए, ठीक। शो दैट द रूट्स ऑफ द इक्वेशन b - c x² + c - ax + a - b आर रियल। अब ये हमें कह रहे जी कि रियल प्रूव करें कि रूट्स जो है वो क्या है, रियल हैं, और हमें पता है रियल रूट्स कब होते हैं, जब डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू ग्रेटर देन 0 हो या इक्वल टू 0 हो, दोनों केसेस में, यानी कि ग्रेटर देन और इक्वल टू 0 वैल्यू ऑफ डिस्क्रिमिनेंट, देन रूट्स आर रियल, और अगर लेस देन 0 हो गए तो वो रूट्स इमेजिनरी हो जाते हैं। तो यहाँ हमें ये प्रूव करना है कि ये पॉजिटिव आंसर देगा, हमें क्या देगा, पॉजिटिव आंसर। कंपेयर करेंगे जी, एक को कंपेयर करेंगे किसके साथ जी, b - c के साथ, b को रिप्लेस करेंगे c - a के साथ, और c को रिप्लेस करेंगे a - b के साथ, ठीक है। कंपेयर किया जी, ये a की वैल्यू, b की वैल्यू, c की वैल्यू, अब इनको डालते हैं डिस्क्रिमिनेंट में, डिस्क्रिमिनेंट में पुट करने के बाद हम इनको प्रूव करेंगे कि ये इसका जिसकी डिस्क्रिमिनेंट का आंसर है वो ग्रेटर देन या इक्वल टू 0 है, क्योंकि हमें पता है रूट्स रियल कब होते हैं, जब वैल्यू ऑफ डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन 0 हो या इक्वल टू 0 हो। तो यहाँ पुट कर दिया जी, b की वैल्यू c - a होल स्क्वायर -4 × a × c, 4ac, c - a पे फार्मूला अप्लाई किया a - b होल स्क्वायर का, जो कि तो हो जाएगा c² + a² - 2ca, और यहाँ b अंदर मल्टीप्लाई होगा तो ab - b², फिर -c मल्टीप्लाई हुआ -ac + bc, मल्टीप्लिकेशन कर दिया हमने, ठीक है, यानी कि b मल्टीप्लाई हो गया इन दोनों के साथ,
तो ए बी माइनस बी स्क्वायर, फिर माइनस सी मल्टीप्लाई हुआ इन दोनों के साथ, माइनस ए सी माइनस माइनस प्लस बी सी, 4 है तो 4 अंदर मल्टीप्लाई करें, लेकिन ये नेगेटिव साइन भी है, सारी साइन चेंज होंगी चेंज होंगी चेंज होंगी, ठीक है। So c square plus a square minus 2ac minus 4ab minus minus plus 4b square. This is minus minus plus 4ac minus plus minus minus 4bc. Like terms. कुछ नजर आया? हाँ जी, आना चाहिए नजर ये 2ac 4ac। देखिए ये दोनों लाइक टर्म्स हैं। 4ac minus 2ac प्लस 2ac प्लस 2ac, बाकी कोई भी लाइक नहीं है, तो इनको लिख दिया जी ए स्क्वायर प्लस 4b स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस 4ab माइनस 4bc प्लस 2ac। इन दोनों को कंबाइन कर 4 माइनस 2 प्लस 2ac। अब स्क्वायर फॉर्म में लिखें इनको जी, ये ए स्क्वायर प्लस 2b होल स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर, फिर इधर हम इनको अब लिख दिए ए स्क्वायर 2b होल स्क्वायर सी स्क्वायर। अब हमने 2b के साथ माइनस लगा दिया, क्योंकि जिन टर्म्स के अंदर ये मौजूद है ना 2b, वहां देखें उनकी साइन नेगेटिव है, नेगेटिव है, मतलब इनके साथ नेगेटिव इंटू नेगेटिव लगा दिया, ठीक है। तो 2ab 2bc प्लस 2ca फार्मूला लिख दिया। तो उस फॉर्मूले के मुताबिक हम इसको क्या लिख सकते हैं, a माइनस 2b प्लस सी ग्रेटर देन 0, क्योंकि ये परफेक्ट स्क्वायर है। ग्रेटर स्क्वायर के अंदर, यानी कि स्क्वायर के अंदर जब कोई भी वैल्यू हो, ठीक है, अगर मैं कहूँ जी कि स्क्वायर के अंदर नेगेटिव वैल्यू है, ठीक है, माइनस टू स्क्वायर, तो माइनस 2 स्क्वायर क्या होता है 4, ठीक है, माइनस 2 स्क्वायर क्या होगा 4, तो भले माइनस हो या प्लस हो तो उसकी वैल्यू जो है वो ग्रेटर देन 0 आती है। तो अब a माइनस 2b प्लस सी ऊपर स्क्वायर है, सो दिस स्क्वायर मेक दिस आंसर ऑलवेज ग्रेटर देन 0, क्योंकि इसका नेगेटिव तो हो ही नहीं सकता ना कि ये इमेजिनरी हो, तो इसका आंसर ग्रेटर देन 0 होगा। तो यस, जब ग्रेटर देन 0 है डिस्क्रिमिनेंट, तो रूट्स ऑफ द इक्वेशन आर रियल, तो लिहाजा रूट्स जो हैं इसके रियल होंगे, ठीक है, रियल रूट्स होंगे, ठीक है जी। तो ये आपके पास जो है आज हमने इस एक्सरसाइज 2.1 को मुकम्मल कर दिया। इसमें जितने भी क्वेश्चन थे, उम्मीद है कि अब आपके पास इसकी कोई क्यूरी नहीं रहेगी। अगर आप इस क्वेश्चन को नहीं समझ पाए तो उसको दोबारा देखें, रिवाइज करके देखें। उम्मीद है इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी। जो समझ आ जाए तो उसको लाइक भी करें, शेयर भी करें, भी करें। अल्लाह हाफिज़।